माँ, आप रो क्यों रही हो? बेटा, घर में ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं है और मेरी हालत बिगड़ती जा रही है। मैं अपनी माँ को रोते हुए नहीं देख सकता। अगर तुम भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो लाइक और सब्सक्राइब करो। मुझे ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए अभी। ये मेडिकल डिपो है, यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं जाएगा। मेरी माँ के रास्ते में जो आएगा वो गिरेगा। ये ऑक्सीजन मेरी माँ के लिए है। माँ, मैं ऑक्सीजन ले आया। मेरा बेटा, आज तूने मुझे नई जिंदगी दी।